ये टाइट कर दिया ना भैया। जो एक्चुअली आपका खराब हो गया काम डिपेंड करता है ना कौन सा मिरर लगवाएंगे, कितना अच्छा स्कैन। सर आपका चेयर बना है, आप कुछ क्या करना चाहेंगे? क्या सेटिस्फाई है? हाँ बहुत अच्छा, बढ़िया, ये कर दिया मैंने। ठीक है, चलो ठीक है, बताओ। सर थैंक